इनको मैंने अलग रखा हुआ है। इनको मैं जल्दी बड़ा करने के लिए इनको फीड दे रहा हूँ, स्टार्टर फीड। और को अलग रखा हुआ 5 मुर्गे हैं ये। देखना चाहता हूँ कि कितनी जल्दी इनका वेट गेन होता है, उस वजह से इनको अलग रखा है, और कोई रीज़न नहीं है। आओ आओ आओ। ये सब 2 से 3 महीने के चिक्स हैं सारे। इनमें कुछ 3 महीने के हैं, कुछ 2 महीने के हैं। ये सब यहाँ पे फ्री रेंज में घूमते रहते हैं। अभी मैं इनको बंद कर दूँगा, तो फिर मैं बड़े वालों को खोलूँगा ताकि वो ये कुछ खा लें। इनको मैंने सुबह खोला था, अभी मैं इनको बंद कर दूँगा। ये कम से कम 25 चिक्स हैं जो काफ़ी बड़े हो गए हैं। काफ़ी बड़े हो गए हैं बड़े। ये चेक करो गाइस, इसके सर पे ताज है, ये मुर्गी है, आपको दिख रहा नहीं होगा बीच से। ये देखो